नमस्कार दोस्तों, इस वक्त हम कुनो नेशनल पार्क में खड़े हैं और यहाँ पर 15 ओवरलैंडिंग व्हीकल का मेड़ावला लगा हुआ है। सारे देश से आए हैं लोग, जैसे कश्मीर से, साउथ से, गुजरात से, मध्य प्रदेश से भी और अलग अलग जगह से। इस वक्त हम हमारे एक अजीज दोस्त सेरा और विश्वा के इसुजू वी क्रॉस के सामने खड़े हैं और आप देख रहे हैं कि कैसे उन्होंने अपने व्हीकल को बनवाया है ओवरलैंडिंग पर्पस के हिसाब से। तो हम ये जानने की कोशिश करेंगे सेरा और विश्वा से कि क्या सोचकर उन्होंने इस तरह का व्हीकल बनवाया और इसके क्या फायदे हैं। तो चलो मिलते हैं सेरा और विश्वा से। Oh, hi, Vishwa. How are you? Doing well, sir. How about you? Hi, Sarah. How are you? Hi, Sarah. How are you doing, Vishwa? Hi. So, how are you doing, both of you? कैसे कर रहे हो आप लोग? मजा आ रहा है? हाँ, बहुत। दो दिन से? अच्छा, लगता है शायद चाय पी रहे हैं आप। मैडम ने बनाई? हाँ, मैंने बनाई। हाँ, मैंने सुना है सेरा शायद अच्छी चाय बनाती है। हाँ, हमारी बीवी अच्छी चाय बनाती है हमारे लिए। तो सेरा और विश्वा, आज आपको मिलने की वजह यह है कि हम जानना चाहते हैं कि आपने इसुजू वी क्रॉस में जिस तरह से ये ओवरलैंडिंग को ध्यान में रखते हुए जो बनाया है उसके बारे में हमें कुछ बताइए। मतलब क्यों आपने, जैसे मान लीजिए कि ये रूफ टॉप टेंट है, आपने क्यों ऐसी रूफ टॉप टेंट सेलेक्ट की, उसके फ़ायदे क्या है, आर यू रियली आप एंजॉय कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो हम यहाँ से शुरू करते हैं, धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे। ठीक है, चलो। हम आपको बताते हैं कि हमने वी क्रॉस क्यों चुना। पहले तो ये गाड़ी, दिस इज द ओनली पिकअप ट्रक इन इंडिया विच इज सूटेबल फॉर ओवरलैंडिंग और एनी गुड ऑफ रोडिंग। सो दिस इज अ 4x4 विथ ऑल टेरेन टायर्स। स्टार्टिंग फ्रॉम द बिगिनिंग वी गॉट अ बग proof thing so that you know when you're driving on dusty roads or on insect full roads you don't hit the windscreen and crowd your windscreen. And then I have a snorkel so that I'm able to get cleaner air from the top into the engine, so combustion clean rahega and it's also makes the engine pick up a little better. This one has a better air filter than what came with the car, so it has got a K&N filter which makes it have a good pickup. We've also remapped the engine so that it can get a good speed just like car conditions but also not lose out on the truck features. So aise banaya isko. Then we put in like these side bars so that they can go over rocks. Pathar wathar lagega to bhi no problem, niche yahan pe lagega, it won't damage the vehicle. It's also got a steel underbody, the complete underbody is full of steel so that you can never you can go over rocks, you don't have to worry about the engine or your tank or anything getting damaged. So it can take rough roads. जैसे अभी कुनो में आए तो it was over rocks. We were going at 50-60 without any problems, without fear that you will hit something in the bottom. So then of course I've got the tent, and the back of the tent is a complete storage. So that's where all the food, everything is stored. And then the power is from the solar. It charges the battery. The battery charges everything else. So all my phone, laptop, everything is charged from the battery inside. And we've got a fridge there, so the fridge runs for a couple of days without interruption on the same battery. What's the capacity of the fridge? So the battery or the fridge? Of the battery. How many liters? Oh, the fridge is a 50 liter fridge. And it consumes about 80 watts. And 80 watts. 80 watt, it runs for a couple of days easily on my 500 watt battery. So. And I keep charging with the solar. On a good day like this, easily you are able to get half the power that you need for charging. तो आपका ये जो सोलर है उसका वोल्टेज क्या है, मतलब 100 वॉट्स, 200 वॉट्स? This is a 100 watt panel. It charges the 500 watt battery. So that comes for 500 Ah. So say you can imagine like a small household can easily manage in this kind of power. पूरा दिन लग जाएगा, 10 घंटा से ज़्यादा लग जाएगा. बट उसको फुल करने का इतना ज़रूरत नहीं पड़ता है, बिकॉज एज लॉन्ग एज यू आर अराउंड 80% यू आर फाइन.
वर्क तो करते होंगे ना जब आपकी गाड़ी चल रही है तो डायरेक्ट कनेक्ट करते हैं। हाँ, फ्रिज डायरेक्टली इज कनेक्टेड टू द व्हीकल, एवरीथिंग इज कनेक्टेड डायरेक्टली टू द व्हीकल एंड द बैटरी टुगेदर, सो दैट इफ द व्हीकल इज रनिंग वो सब कुछ चार्ज हो रहा है व्हीकल से, और जब स्टैंड स्टिल है तो बैटरी से। मैं ये देख रही हूँ कि आपने ये स्टैंड अच्छा बनवाया है सोलर पैनल के लिए। हाँ, ये तो रीडिंग का यू नो लैपटॉप रखने के लिए स्टैंड था। अच्छा, स्टडी टेबल है। स्टडी टेबल को बना दिया उसको, तो यू कैन आल्सो टिल्ट इट नो, तो अगर सूरज इधर को आता है तो आई टिल्ट दिस, कर दिया। ऑटोमेटिक नहीं होता है, हाथ से करना पड़ता है, अदरवाइज इट्स इजी सॉल्यूशन। यार 500 रुपीस सॉल्यूशन वर्सेस। अच्छा, मैं देख रही हूँ कि आपका टेंट बहुत अच्छा है, कितने परसेंट का है ये? 2% टेंट है। तो अच्छा, पर्पसली हमने छोटा वाला इसलिए चुना क्योंकि ये ट्रक का जो साइज है। अच्छा, इसके अंदर एग्जैक्टली बैठने जैसे पीछे आ जाता है पूरा। हाँ, पूरा पीछे बाहर नहीं निकलता। हाँ, बाहर नहीं निकलता। हाँ, और इसको फोल्ड करते हैं ना तो एकदम ट्रक के हाइट तक आ जाता है, सो कंटिन्यूअस जैसे गाड़ी बन गया। तो आरटीओ से भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, रूल के हिसाब से सही है? करेक्ट करेक्ट। अच्छा, तो मैं देख रही हूँ कि ये हार्ड शेल टेंट है, तो इसमें क्या है, आजकल सारा जो है इजी टेंट जो है हार्ड शेल रहेगा क्योंकि इसको इजीली हम फोल्ड कर सकते हैं, फोल्ड करके विद इन 2 मिनट्स पूरा पैक करके चल सकते हैं यहाँ से। अच्छा, जबकि सॉफ्ट शेल हुआ तो उसको सब जगह टक करो, फिर स्ट्रैप डालो, उसमें काफी चक्कर होता है, 10 मिनट लगता है, इसमें 2 मिनट से कम। अच्छा, और वो भी है ना कि आपका धूल मिट्टी भी नहीं लगेगा इस पे, अंदर ही थोड़ा कवर हो जाएगा पूरा टेंट। करेक्ट करेक्ट, मुझे लगता है ऐसा हो जाएगा, है ना? थोड़ा डस्ट प्रूफ भी है, इट्स बेटर देन वो अपना सॉफ्ट शेल से अच्छा है। हां जी, और मेन थिंग है कि वो उसका जो कॉम्पैक्ट से बैठ जाता है ना, हां, रूफ लाइन एकदम क्लीन रहेगा, तो वही वही इसमें लिखने में भी अच्छा है। ये शूज रखने के लिए बैग्स, हां, शूज के लिए पाउच। अच्छा है, करेक्ट। अच्छा, इसमें ठंड लगती है कि नहीं लगती है विंटर विंटर डेज में? नहीं, अंदर तो नहीं अच्छा, स्लीपिंग बैग वगैरह डाल के कुछ भी नहीं लगता है, कुछ भी नहीं लगता। अच्छा, तो वैसे अभी के लिए तो ये काफी है, अगर स्नो वगैरह हुआ तो देन वी कैन हीट द टेंट, उसके लिए हमने डीजल हीटर सब डाला हुआ है, तो वी हैव गॉट अ डीजल हीटर, ऑन करने से टेंट पूरा वार्म होगा। कहां से? नीचे से? इसके अंदर है, इसके अंदर है, इसके अंदर डीजल हीटर है। अच्छा, दिखता नहीं है, उसके नीचे है, तो उसका उसका क्या करेंगे, डीजल हीटर को निकाल के वो पाइप आता है उसका, लेकिन कंडेंसेशन का कुछ वो हीटर है तो क्या होता है उसमें ड्राई एयर आता है, अगर हम नॉर्मल अंदर कोई हीटर डालेंगे तो उसमें क्या होगा वो पूरा कंडेंसेशन टेंट में रहेगा, इसमें क्या होता है बाहर से ड्राई एयर को अंदर डालता है, तो हीटर नहीं करा जब हीटर चालू नहीं, जब नहीं यूज किया तब होता है क्या कंडेंसेशन? थोड़ा बहुत आता है क्योंकि अब लोग रहते हैं ऐसे खोल के, कई बार रहते हैं अंदर तो हाँ जाता है, तो होता है, कंडेंसेशन होता है। अच्छा, आपने बारिश में यूज किया इसे? अरे हाँ, हाँ। तो कैसा रहा? पूरा टॉरेंशियल एकदम रेन में यूज किया, नो प्रॉब्लम, आराम से चला। अंदर कोई थोड़ा बहुत कंडेंसेशन होता है क्योंकि बारिश में टेम्परेचर चेंज होता है ना रात को, होता है तो थोड़ा बहुत होता है, बट इट्स फ्यू ड्रॉप्स, नॉट मच, उसको थोड़ा टॉवल से ऐसे कर दिया तो। अच्छा, सही है, अच्छा है वैसे। क्या मेन थिंग में लीक नहीं होता है? हाँ, वही मैं पूछना चाह रही थी, मैं जो मैं मिस कर गई कि लीक होता है कि नहीं होता, कहीं से कॉर्नर से भी कहीं पे कुछ इसमें ना, ये देखिए जो कवर है ना, ये रेन कवर है, ये एक्स्ट्रा रेन कवर, सो ये डबल लेयर हो गया इसका, ये वाटर प्रूफ है, उसके अंदर वाला भी वाटर रेजिस्टेंट है, तो दोनों में से कभी लीक नहीं होता है, चांस ऑफ लीकिंग इज वेरी लो। यहाँ जो विंडो ये खोलने खोल के रखेंगे तो यहाँ से बारिश की बूंदें अंदर आती है क्या? आती है ना। अच्छा, अंदर भी एक विंडो है, उसको शट करना पड़ेगा, नहीं तो पानी अंदर आ जाएगा, पानी अंदर आ जाएगा। गलती किया एक दो बार। अच्छा, एक बार पानी अंदर घुस गया क्योंकि हमें पता नहीं था ना, अचानक से बारिश है। द एनर्जी सोर्स इज द बैटरी पैक दैट गिव्स मी पावर फॉर द रेफ्रिजरेटर एंड रेस्ट ऑफ ऑल द चार्जिंग दैट आई नीड लाइक लैपटॉप एंड सेल फोन एटसेट्रा। This battery is enough for this whole unit for about 2.5 to 3 days depending on the temperature. In this kind of a weather where it's about 20 degrees, this can last for 4-5 days easily, no problem. Now the battery pack, I'm charging with the help of the solar. That solar will, I think, take the whole day to give me a full overnight power. That runs the fridge and as usual runs all my charging requirements. For all the overlanding, or you know, if you're stuck somewhere in rough roads, pretty handy when you're stuck on the road. We put these under the tires
You got a nice shade actually and awning king cab. Yeah, India ka hai ki import kiya? Ye haan shayad Chinese import hai. Acha. But very handy. Dekhiye yahan gaadi ke piche aur 10 feet 12 feet nearly mil gaya na extra shade. Haan. To yahan pura kitchen setup wagera ke liye aasan rehta hai. अच्छा तो आपने वो वाला पूरा 360 है वो क्यों नहीं लिए? थोड़ा बहुत ना उसको एक्स्ट्रा फिर उस फिटिंग करना पड़ेगा. हाँ. तो थोड़ा फिर वो ना इजी होता है. वो ये इजी तो नहीं है बट इट्स चीपर में भी. अच्छा चीपर. चीपर एंड देन इट्स लेस कंबर्सम. तो कितना स्पेंड किया इसमें? इसमें कोई 10-12,000 रुपीस का होगा ये. अच्छा. इसमें ज्यादा कोई एक्सपेंडिचर नहीं है एंड इट्स चलता है ना. इतना मिल गया हमको एक्स्ट्रा शेड तो बस उतना काफी है के लिए. बारिश में यूज कर सकते हैं इसको? हाँ, कर सकते. बारिश में धूप में. धूप में तो होता है बारिश में. तो वहाँ से बारिश की बूंदे अंदर नहीं गिरेगी? थोड़ा बहुत तो आएगा. थोड़ा बहुत आएगा फिर भी सही है. ये अच्छा सा बॉक्स लिया है अपने स्टोरेज के लिए. हाँ, तो इसमें स्टोरेज बॉक्स है. हाँ, तो से कोलैप्सिबल बॉक्स है तो नहीं तो ऐसे चलता है. इसमें सामान पूरा रखा हुआ है तो यू कैन डिफरेंट कंपार्टमेंट्स. तो इसमें सब रखा हुआ है टूल्स वगैरह. हाँ नाइस है. किचन के सब सारे एसेंशियल भी रह सकते हैं यार. और ये जेरिकन पानी का आयरन मैन का है. आयरन मैन का ड्रिंकिंग वाटर के लिए मैंने इसको यूज किया. फूड ग्रेड है एकदम. तो इसका मेरा पूरा वाटर सेटअप आयरन मैन का है. तो बाथ वाटर वो पीछे 50 लीटर टैंक है. ये 20 लीटर ड्रिंकिंग के लिए रखा है. वो नॉर्मल वाटर टैप वाटर. अच्छा सो वो कितना खर्च किया इसके पीछे? दिस इज आयरन मैन का थोड़ा एक्सपेंसिव रहता है तो ये 5-6 हज़ार का है. और वो नियरली 12,000 का है पीछे का टैंक. 12,000 ठीक है. बट 50 लीटर से हो जाता है मतलब. फूड ग्रेड है ये? हाँ फूड ग्रेड तो सही है. व्हाट है दिस? ये तो ऐसी पैडिंग. सपोज यू कोई कुछ कहीं रगड़ रहा है ना. हां पुट इट स्टिकर यू कैन पुट सो दैट इट डजंट स्क्रैच. ओह स्मॉल थिंग्स मैटर ना. या इमरजेंसी के लिए लाइट. या ये नाइफ फॉर इमरजेंसी. सॉ स्पैनर्स तो ग्लव्स और एवरीथिंग. करेक्ट मैकेनिक थिंग्स. ये एक है और वो दूसरा इमरजेंसी के लिए दूसरा बॉक्स भी है वेयर आई हैव गॉट ऑल द मैकेनिकल थिंग्स. अच्छा तो ये हैंडी रहता है आगे रहता है? हाँ ये भी आगे रहता है. उसको थोड़ा अंदर है क्योंकि उसमें रिकवरी हार्नेस सब है. अच्छा वो अलग से. ठीक है बहुत बढ़िया है. अच्छा है. ओ ये बाथरूम तो जैसे घर के जैसा लग रहा है. हाँ एकदम घर वाला फीलिंग आया आपको. और गर्म पानी हमें तो सुबह कितनी दिक्कत हुई. गर्म पानी नहीं मिल रहा था. और आपको आपने तो पूरा घर आपने तो पूरा बाथरूम घर से ले आए क्या? घर से लाए पूरा बाथरूम उठा के? अरे वाह ये बहुत बढ़िया. घर वाली फीलिंग आएगी. हाँ घर वाली फीलिंग. तो कल तो मैं यही आने वाली हूँ. तो आ जाओ. अच्छा मैंने तो आपको एडवांस दे दिया है. ठीक है ऐसे किया हम भी कुछ कर लेते हैं ऐसा हमारे कैंपर में. इसको समझा दो फल्गुनी को. तो ये है पूरा एलपीजी सेटअप है. गैस हीटर है. गीजर एलपीजी से चल रहा है और वो गैस ऑन होगा तो वहाँ पानी को हमने ये पंप से कनेक्ट किया. अच्छा उसको थोड़ा प्रेशर देता है ताकि वो पानी जोर से आए उसमें. हाँ हाँ. और उसमें क्या होता है कोई भी बकेट या किसी वाटर सोर्स में उसको डाल दिया तो वो पंप क्या करेगा पानी को गर्म करके उसमें भेज देगा. तो अच्छा क्या होता है जब वो पानी आप शावर ऑन करेगा तो पूरा सिस्टम ऑन होता है. शावर ऑफ करेगा तो पूरा सिस्टम ऑफ. तो ये तो अच्छा है. पानी वेस्ट भी नहीं होगा. नहीं पानी वेस्ट नहीं होगा. हीट वेस्ट नहीं होगा. कुछ नहीं होगा इसमें. तो अभी ये 5 kg का लिया है अपने. 5 kg का LPG मतलब सबके लिए. कुकिंग के लिए भी यही यूज करते हैं. यही यूज करते हैं. तो उसको निकाल के कुकिंग कर दिया. नहीं जब जब नहाना हुआ तो यहाँ डाल दिया. तो इसको आपको एक पर्सन को ये नहाने के लिए कितना टाइम या कितने टाइम ये चालू रखना पड़ेगा? नहाने के लिए 5 मिनट और वाटर कंजम्पशन देखेगा ना आप तो कोई 10 लीटर वाटर पर पर्सन हो जाता है. तो एक बकेट लिया एक पर्सन के लिए एक बकेट 2 बकेट मैक्सिमम हो जाएगा. हाँ. सही है. पानी भी वेस्ट नहीं होगा. हाँ. गर्म पानी भी मिल जाएगा. हाँ, तो ये गाड़ी में वाटर टैंक है 50 लीटर है गाड़ी में. तो उसी से मैं भर के नहा लेता हूँ. नहीं तो फिर कहीं और नदी में भी मिल गया मिल जाएगा तो रिफिल कर देंगे. सही है. ये बकेट भी सही है. कितने लीटर का ये? ये 20 लीटर का है. हाँ हाँ. और कोलैप्सिबल है ना तो ध्यान से रहना पड़ता है कभी पानी भरते हुए कोलैप्स हो जाता है. यही होता है. हमारे पास ऐसी एक है हमारे तो वो भी उसमें भी ऐसा ही हुआ. आज ये गए नहाने लगे. हाँ, फिर आवाज लगाई मुझे कि अरे मुझे पानी दो. तो ऐसा होता है लेकिन ठीक है चलो. तो ये क्या हम अभी शुरू कर सकते हैं इसको देख सकते हैं प्रैक्टिकली? हाँ, कैसे होता है देख,
देखते हैं, नहीं देख सकते बिकॉज़ मेरा तो वो बैटरी मैं ले गया चार्ज करने। तो मैं सुबह आ जाऊंगी फिर से। हाँ आ जाओ आप, बाकी रखना और आप नहाना सब कुछ नहा के देख लो, तो भी शूट कर लो। सच्ची में आ जाऊं मैं, गर्म पानी का ये फायदा उठाने। ठीक है, इधर नेबर सब लोग, हम इसी में किया। अच्छा यहीं पे आ गए, हमें पता नहीं था, हम भी आ जाते। ठीक है चलो, अच्छा है, अच्छा है सिस्टम है यहाँ नहाने से, मेरे को वहाँ खिलाने का। क्यों नहीं आ जाइए, गुजराती फूड तो टेस्टी है ही ना। अच्छा लगा ना आपको? ठीक है चलो, हम भी ऐसा सोचते हैं कि हम भी कुछ ऐसा सेटअप कर दें। ये सही रह गया क्योंकि हम फुल टाइम ट्रैवल करने वाले, तो ये गर्म पानी तो चाहिए। सर्दियों में तो बहुत कम आएगा बिकॉज़ हाँ। वो कुछ भी टेम्परेचर चाहिए आपको सेट कर सकता है। हाँ। एकदम बर्फ में भी आपको फुल गर्म पानी, गर्म पानी बहुत रिलायबल सिस्टम, अच्छा सिस्टम। पानी क्लीन है तो मुझे लगता है गरम पानी पी भी सकते हैं। नहीं उसमें बॉइलिंग नहीं आता ना, बॉइलिंग नहीं आता। अच्छा ठीक है, तो वो ड्रिंकिंग वाटर नहीं होगा। अच्छा ठीक है। सो थैंक यू सो मच विश्व किरण सेहरा, आपकी वीक दिखाने के लिए, उसके बारे में बताने के लिए कि